हे गाइस, जय शंकर आप सभी को। वेलकम बैक माय न्यू ब्लॉग फ्रॉम सांगला वैली। तो गाइस, 2 दिन से सांगला वैली में बारिश हो रही है काफ़ी तेज। आज डेट है 6 तारीख। तो बहुत धमाकेदार बारिश हो रही है। तो देख सकते हैं आप लोग, चेक कर सकते हैं वीडियो में। चारों तरफ कोहरा ही कोहरा है। तो पूरे हिमाचल में सारी जगह बारिश हो रही थी। तो सिर्फ किन्नौर रह गया था, पर पिछले 2 दिन से बारिश बहुत ज़्यादा ज़ोरों से हो रही है। तो 2 दिन में नुकसान बहुत हो चुका है, देख सकते हैं आप लोग। तो वीडियो को लाइक करें। तो गाइस, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। तो ओके, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। लेट्स गो।